भाई आज की वीडियो में 90,000 रुपए का पीसी बिल्ड रेडी करा है। बात करते हैं क्या क्या चीजें हमने इसके अंदर यूज करी है। Ryzen 5 का 7500 प्रोसेसर यूज करा है 6 को 12 थ्रेड में, जो कि DDR5 मदरबोर्ड सपोर्ट करता है। मदरबोर्ड इसमें यूज करा गीगाबाइट का B650M गेमिंग वाईफाई ब्लूटूथ इनबिल्ट मदरबोर्ड में मिल जाएगा आपको। ग्राफिक कार्ड इसके अंदर यूज करा RX 9060 XT 8GB वीरैम का ग्राफिक कार्ड यूज करें गेमिंग और एडिटिंग के लिए। उसके बाद में 500GB की NVMe SSD यूज करें, Gen 4 स्टोरेज, 16GB की रैम, DDR5 में 5200 मेगाहर्ट्ज में G Skill ब्रांड की। एंड पावर सप्लाई जो इसमें यूज कर रहे हैं हम एनटेक की 650 वोल्ट गोल्ड पावर सप्लाई यूज कर रहे हैं। उसके बाद में 4 फैन का प्यारा सा कैबिनेट रहने वाला है। 4 फैन में ARGB कलर अपनी मर्जी अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो। कैबिनेट की चॉइस आपकी भी रह सकती है। अगर आप भी कोई पीसी बिल्ड बाय करना चाहते हो तो कॉन्टैक्ट कर सकते हो। रिक्स ऑफ इंडिया से दिए गए नंबर पर बाय कर सकते हो अपना ड्रीम पीसी बिल्ड।